इस वीडियो के कमेंट सुनकर अगर मजा ना आए तो कमेंट में गाली देके चले जाना, और अगर मजा आए तो लाइक और कमेंट ठोक के जाना। तो चलिए शुरू करते हैं। अब वो बड़े हो गए हैं, उन्हें बाहर आने दो। ठीक है। ये गोला का नहीं है, ये दोनों या भाई की मेहनत है। मतलब वो अलग ही लेवल का बंदा था।